রামনাবাদ গায়ে বৃন্দাহীনের সেই কবি রবীন্দ্র বিসমিল্লাহ রহমান রহিম ইহদিন সুরাত ওয়াল মুস্তাকিম সুরাত আল্লাযীনা আন'আমতা আলাইহিম গায়রুল মাগদুবি আলাইহিম ওয়ালাদ্বাল্লীন। وقال تعالى أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا. الله سبحانه وتعالى سورة فاتحة کے اندر پہلے اپنی عظمت شان بیان فرمایا کہ دنیا میں جتنی تعریفیں ہوتی ہیں حقیقت میں وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف ہوتی ہے۔ میرے شیخ شاہ عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ الحمدللہ کی تفسیر میں کہ بندہ اللہ کی تعریف کرے یا اللہ بندے کی تعریف کرے یا بندہ بندے کی تعریف کرے یا اللہ خود اپنی تعریف کرے، پھر سن لیجئے، بندہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی تعریف فرمائے، اور بندہ کوئی بندہ کسی بندے کی تعریف کر رہا ہو یا اللہ تعالیٰ خود اپنی تعریف فرمائے۔ تعریف کی چاروں قسمیں سب اللہ کے لیے خاص ہیں۔ الحمدللہ لام تخصیص کے لیے ہے۔ اللہ کو کیسے پہچانو؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی پہچان کا طریقہ آگے بتا دیا کہ اللہ کون ہے۔ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے اور کافی نہیں ہے۔ اسی لیے سرور عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ مخلوقات اللہ کی ربوبیت اور پرورش اور اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں غور کرو، تفکروا فی خلق اللہ، اللہ کی مخلوق میں تعریف کرو، اللہ کی مخلوق میں فکر کرو، لیکن لا تفکروا فی اللہ، اللہ کی ذات میں فکر مت کرنا۔ اِنَّكُمْ لَمْ تَقْدِرُوا قَدْرَهُ، اللہ کو تم اندازہ نہیں کر سکتے ہو، غیر محدود ذات کو اپنی عقل کی چھوٹی سی ڈبیا میں لا نہیں سکتے ہو۔ روایت میں ہے کہ صحابی بدوی تھے، آسمان کے نیچے گاؤں میں لیٹنے کی عادت ہے، گاؤں میں لیٹے ہوئے تھے، آسمان کی طرف دیکھا اور یہ کہا، یا ایھا السماء والنجوم انا لک ربا وخالقا، اے آسمانوں اے ستاروں، تمہارا کوئی پیدا کرنے والا ہے، کوئی رب ہے اور تمہارا خالق ہے، اللہم اغفر لی۔ پھر اس نے کہا، اے اللہ ہم کو بخش دیجیے۔ اسی وقت وہی نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے اس امتی کو خوشخبری سنا دیں کہ میں نے اس کے اس استدلال توحید کو قبول کر لیا کہ اس نے مجھے کس طرح سے پہچانا، اے آسمانوں اے ستاروں، تمہارا کوئی پیدا کرنے والا اور رب ہے، اے اللہ ہم کو بخش دیجئے۔ تو اس استدلال، ایک بدوی اور دیہاتی کے اس استدلال کو اللہ تعالیٰ نے پسند فرما کر اس کی مغفرت فرما دی۔ میں آپ لوگوں سے بھی یہی کہتا ہوں کہ کبھی تو ایسے ستارے نظر آتے ہیں آپ کو یا نہیں، بتاؤ، راتوں میں آپ بھی یہی گفتگو کر کے اپنی مغفرت کا سامان کر لیجیے۔ اگر عربی کی عبارت یاد نہ ہو تو اردو میں کہہ لیجیے کہ اے ستاروں، اے آسمانوں، اے ستاروں، تمہارا کوئی پیدا کرنے والا ہے اور رب ہے، مطلب ایک جملہ اس میں پوشیدہ ہے کہ وہی ہمارا بھی خالق، ہمارا بھی وہی پالنے والا ہے، اس میں یہ جملہ پوشیدہ ہے۔ پھر اللہ مغفر لی، اللہ ہم کو بخش دیجیے، ان الفاظ میں مغفرت کا سامان ہے۔ شاپنگ کر لیجئے، شاپنگ آج کل بازاروں میں سودا خریدتے ہو، اللہ تعالیٰ کی مغفرت کا سودا خرید لو۔ ان الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے قبولیت کا اثر، مغفرت کا اثر رکھا ہو۔ لہذا جب آسمان پر نظر ہو، ستارے نظر آئیں، تو جو عربی داں ہیں مولانا لوگ، وہ تو یہ کہہ دیں، یا ایھا السماء والنجوم ان لک ربا وخالقا،
اے آسمان و ستارو تمہارا کوئی خالق اور پالنے والا ہے، اللہ مغفر لیے، خدا ہم کو بخش دیجیے، انشاءاللہ مغفرت ہو جائے گی، کیونکہ یہ اللہ کی رحمت کے دروازے قیامت تک کے لیے کھلے ہیں۔ تو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مخلوقات میں فکر کرو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم، میرے خاص بندے اللہ کو جب اٹھتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ، جب بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ، جب کروٹ بدلتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ۔ آہ، یہ کیا معنی؟ عشق محبت سکھا رہے ہیں کہ عاشقوں کا شیوا یہ ہونا چاہیے کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہم کو یاد کرتے رہو۔ اگر مچھلی ایک سیکنڈ کے لیے دریا سے الگ ہو جائے گی تو مچھلی کی موت ہے، اگر تم ہم کو ایک لمحے کو بھول جاؤ گے انسانوں تو تمہاری موت ہو جائے گی، موت ایمانی ہو جائے گی۔ جانور تو زندہ ہے، تم بھی جانوروں کی طرح زندہ رہو گے، لیکن ایمانی زندگی تمہاری قائم نہ رہے گی۔ اس کے بعد فرمایا کہ اور میرے خاص بندے ذکر کے ساتھ ساتھ ایک کام اور کرتے ہیں کہ آسمانوں میں، زمینوں میں، سمندر میں، پہاڑوں میں، اللہ کی مخلوق میں غور کرتے ہیں کہ کیا شان ہے اس کی۔ اتنی بڑی دنیا جس پر ہم آپ بیٹھے ہیں، 24,000 میل کا دائرہ ہے اور 8,000 کا قطر ایسے ہے، پہاڑ اور سمندر سب بھرا ہوا ہے، نیچے کوئی سپورٹنگ ستون پلر نہیں ہے، ایک کھمبا نیچے نہیں لگا ہوا ہے۔ وہ زمانہ گیا جب نانی اما کہتی تھی اور دادی اما کہ ایک بیل کے سینگ پر ہے دنیا، سال بھر میں وہ سینگ بدلتا ہے، تھک جاتا ہے بےچارا، سال بھر میں تھکتا ہے، پہلے نہیں تھکتا۔ اس کے بعد ایک سینگ سے دنیا کو اٹھا کر دوسری سینگ پر لاتا ہے تو بھیا پھر زلزلہ آ جاتا ہے، یہ ہماری دادی بتایا کرتی تھی۔ لیکن اب وہ زمانے ختم ہو گئے، سائنسی دور نے بتا دیا کہ اتنی بڑی دنیا کے نیچے کوئی ستون نہیں، اللہ تعالیٰ کے حکم سے قائم ہے۔ اتنے بڑے مالک ہیں کہ جو زمین کو، ستاروں کو، سورج کو، چاند کو بغیر ٹھونی کمبا قائم کیے ہوئے ہیں، تو اس کا وہ اللہ تعالیٰ پھر اپنے بندے کی دل کو دین پر قائم نہیں رہ سکتے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے دل کو دین پر قائم نہیں رہ سکتے، مگر چاہتے ہیں کہ فریاد کرو تب دیں گے، مانگنے کا انتظار ہے وہاں۔ اسی لیے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بروایت بخاری شریف یہ دعا سکھا دی، یوں کہو اللہ سے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ اے میری ماں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باری جب آپ کے یہاں ہوتی ہے تو کون سی دعا زیادہ پڑھتے ہیں؟ آپ کے یہاں جب رہتے ہیں، ہماری ماں ہیں، آپ کی بیوی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی نے پوچھا کہ آپ کے یہاں جب باری پر کیا پڑھتے ہیں زیادہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے ہیں کثرت سے، یا مقلب القلوب، اے دلوں کے بدلنے والے، ثبت قلبی علی دینک، ہمارے دل کو دین پر قائم رکھیے۔ تو جو مانگے گا اس کو دیں گے، گڑ گڑا کے جو مانگتا ہے جام، ساقی دیتا ہے اس کو میں گلفام، اور ناز و نخرے کرے جو میں آشام، ساقی رکھتا ہے اس کو تشنا کام۔ جو اللہ سے گڑ گڑا کے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو استقامت دیتے ہیں۔ اس لیے وہ علماء نے لکھا ہے کہ جس کی استقامت خطرے میں رہتی ہو، کبھی توبہ کرتا ہے، کبھی توبہ توڑتا ہے، چند دن تو مستقیم رہتا ہے، بعد میں ٹیڑھا راستہ گناہوں کا، ایسے شخص کو یا حیو یا قیوم پڑھنا چاہیے۔ اس میں عزم ہے کہ اے زمین اور آسمانوں کو سنبھالنے والے، چھوٹا سا دل سنبھالنا آپ پر کیا مشکل ہے۔ اور یہ بخاری شریف کی دعا، یا مقلب القلوب، ثبت قلبی علی دینک، پڑھتے رہو، کثرت سے پڑھتے رہو۔ جو لوگ پڑھتے ہیں وہ کبھی پڑھتے ہیں، کثرت نہیں پڑھتے، اس لیے محرومی کا سبب یہ ہے۔ آپ بتاؤ کہ ایک گلاس پانی چاہیے، یا ڈاکٹر نے دوا بتایا کہ اس کو ایک تولہ یہ دوا پینی چاہیے، یا ایک گلاس اس کا شربت پلا دو ورنہ مر جائے گا، آپ ایک چمچہ پلائیں گے بچے گا؟ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہو کر کثرت سے اس کو پڑھتے تھے، تو ہم کو، آپ کو کتنا پڑھنا چاہیے؟ کثرت سے پڑھتے رہو، یا مقلب القلوب، بخاری شریف کی دعا ہے، اے دلوں کے بدلنے والے، ثبت قلبی علی دینک، ہمارے دل کو اپنے دین پر قائم فرما۔ اور دوسری دو دعائیں برابر سکھاتا رہتا ہوں کہ جس شخص کو گناہ میں ابتلا ہے، جس شخص کو گناہ میں ابتلا ہے، یہ شخص خدا تعالی کی رحمت سے محروم ہے۔ اس لیے دعا یاد کر لیجیے، پھر یہ سکھا رہا ہوں۔
اللہم ارحمنی بترک المعاصی، اے خدا مجھ پر وہ رحمت نازل کر دے جس سے گناہ چھوڑنے کی توفیق ہو جاتی. اللہم ارحمنی بترک المعاصی، معلوم ہوا رحمت وہ ہے کہ جو ہم سے گناہ چھوڑا دے. معلوم ہوا جو گناہ میں مبتلا ہے یہ ظالم خدا تعالیٰ کی رحمت سے اپنی خباثتوں نالاقیوں سے اپنے کو محروم کر رہا ہے. اللہم ارحمنی، پڑھو بھائی، بترک المعاصی، اے خدا اپنی رحمت سے ہمیں گناہ چھوڑنے کی توفیق دے. ولا تشقنی بماسیتک، پڑھو، ولا تشقنی بماسیتک، اور اپنی نافرمانی سے مجھ کو بدنصیب بدبخت نہ بنا. معلوم گناہ انسان کو بدبخت کرتے ہیں، بدنصیب کرتے ہیں، اور تقوی انسان کو اللہ کی رحمت کے گود میں لے جاتا ہے. اور توبہ کی سواری اس قدر تیز رفتار ہے کہ دنیا میں کوئی سواری، کوئی راکٹ ایسا نہیں ہے جو دم میں اللہ تک پہنچ جائے. لیکن معروفی فرماتے ہیں مرکب توبہ عجائب مرکبس، مرکب توبہ عجائب مرکبس، توبہ کی سواری عجیب و غریب سواری ہے. تا فلک تازد، تا فلک تازد بیک لہجہ ز پست، ایک سیکنڈ میں آسمان تک اڑا کے لے جاتی، اللہ سے ملا دیتی. اور اسی وقت وہ بندہ جو خباثت سے اور گناہوں سے دور تھا اللہ سے، توبہ کے صدقے میں وہ دور ہی قریب ہوا اور محبوب بھی ہو گیا. التائب حبیب اللہ، یعنی الذی تاب کان حبیب اللہ، جو توبہ کرتا ہے فوراً اللہ کا محبوب ہو جاتا ہے. اچھا یہ بتلائیے کہ گناہ اچھی چیز ہے یا خراب چیز؟ تو خراب چیز کو چھوڑنا اچھا ہے یا اس کو پالنا؟ بھئی گناہ اچھی چیز ہے یا خراب؟ تو خراب چیز کو چھوڑ دینا چاہیے، چھوڑ کر خوش ہونا چاہیے. بس ایک بات اور عرض کرتا ہوں، بعض لوگ مخلوق کے سامنے، بعض مخلوق کے سامنے گناہ سے بچتے ہیں. دو چار دوست بیٹھے ہوں تو وہاں اس کے سامنے گناہ سے بچتے ہیں یا نہیں، بتاؤ؟ کیوں؟ کہ اس مخلوق میں میں ذلیل ہو جاؤں گا یا یہ مخلوق مجھ سے انتقام لے سکتی ہے. لیکن میں یہ پوچھتا ہوں کہ جس خلوت و تنہائی میں انسان گناہ کرتا ہے اس وقت خدا اس کے ساتھ ہے یا نہیں؟ تو مخلوق زیادہ طاقتور ہے یا خالق زیادہ طاقتور ہے؟ تو بڑی طاقت کے سامنے تو گناہ کرتے خوف نہ لگا اور مخلوق کے ڈر سے گناہ چھوڑ رہا ہے. آپ سوچو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ مَعَاكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، جہاں بھی تم ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے. اتنی عظیم الشان طاقت آپ کے حجروں کمروں میں ہے، کوٹھریوں میں ہے، کوٹھریوں میں. لیکن انسان کی فطرت دیکھیے کہ چند انسان اس کو دیکھ رہے ہوں تو وہاں گناہ سے بچتا ہے اور پھر گناہ کے لیے تنہائی تلاش کرتا ہے، راستے بند کرتا ہے کہ کوئی دیکھ نہ لے. لیکن وہ ذات پاک جو مخلوق سے بے شمار گنا عظیم الشان و عظیم القدرت ہے، وہ وہی ساتھ میں ہے. وہ معاکم اینما کنتم، بندروں سے ڈر گیا اور شیر سے نہ ڈرا. اس ظالم سیاح کا ڈاکٹر جمعہ کو دکھلانا چاہیے. ایسا بے وقوف سیاح جو جنگل میں بندروں سے ڈر رہا ہو اور لومڑیوں سے ڈر رہا ہو مگر شیر کے سامنے سینہ تانے ہوئے، کیا ہوگا اس کا حال؟ جو اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتا، اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قربان جائیے، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں لاکھوں کروڑوں کروڑوں صلوات و سلام نازل ہو. کیسی پیاری دعا سکھا دی، یوں کہو اللہم لا تخزنی فإنک بی عالم، پڑھیے اللہم لا تخزنی فإنک بی عالم، اے اللہ ہم کو ذلیل نہ فرما کیونکہ جس کوٹھری میں ہم گناہ کر رہے تھے وہاں آپ بھی موجود تھے، آپ ہمارے سارے آیت کو جانتے ہیں. اللہم لا تخزنی فإنک بی عالم، اے خدا ہم کو رسوا نہ کرنا. مخلوق سے تو ہم چھپ گئے لیکن آپ اس وقت بھی تھے جب ہم گناہ کر رہے تھے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا سکھا رہے ہیں، قربان جائیے کیا پیاری دعا ہے. اللہم لا تخزنی فإنک بی عالم، پس تحقیق کہ آپ خوب جانتے ہیں جو ہم تنہائیوں میں، خلوتوں میں، کوٹھریوں میں، حجروں میں چھپ چھپ کے جو گناہ کرتے ہیں، اے خدا آپ وہیں ہوتے ہیں اور آپ اپنی قدرت قاہرہ کے ساتھ اور اپنی چشم کے آنکھوں کے ساتھ دیکھتے ہیں. لیکن آپ کا کمال حلم و کرم ہے کہ آپ جلدی بدلہ نہیں لیتے، موقع دیتے ہیں کہ شاید اب توبہ کر لے، شاید اب توبہ کر. ولا تشقنی بماسیتک، اور اپنی نافرمانی سے، ہاں اللہم لا تخزنی فإنک بعالم، ولا تعذبنی فإنک علی قادر،
और आप मुझको अज़ाब से बचाइए, क्योंकि आप मुझ पर पूरी ताकत रखते हैं। जो चाहे कर दें, चाहे तो दम में कैंसर पैदा कर दें, चाहे तो गुर्दे बेकार कर दें, चाहे तो मोटरों से एक्सीडेंट करा दें, चाहे तो फालिज गिरा दें, इतनी बीमारियां पैदा कर दें कि चीख उसकी चीख से पूरा अस्पताल लरस जाए। मैंने बांग्लादेश में एक अस्पताल में देखा, उसका पेशाब बंद था, गुर्दे में दर्द था, इतना जोर से चिल्ला रहा था कि हॉस्पिटल के हदूद से दूर दूर तक आवाज जा रही थी। ए खुदा हम सबको बचा और हम पर हमारी नाफरमानियों की वजह से हम पर अजाब नाजिल न हो। ये दुआएं सीख लीजिए, पूछ लीजिए अगर ये सब खत्म। इसीलिए अर्ज करता हूं कि एक छोटी सी किताबची डायरी साथ रखो और एक कलम रखो साथ में। ये तरीका तालिब इल्मों का है। अब कोई दुआ है, अब फौरन निकाला और नोट कर लिया। ये बुजुर्गों का तरीका है। मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं जा रहा था हकीउल उम्मत के साथ खानकाह से घर तक। रास्ते में हकीउल उम्मत ने कागज निकाला और पेंसिल निकाली। मालूम हुआ ये तरीका अल्लाह वालों का चला आ रहा है, हमारे आपके परदादा, आखिर उनके सल तरीके को हम क्यों नहीं सीखते। एक पेंसिल एक कागज आप हम भी साथ रखें। हजरत ने पेंसिल निकाला, कागज से कुछ लिख दी, कागज पर लिखा और फिर उसको जेब में डाल दिया और फरमाया मुफ्ती शफी साहब मैंने क्या किया। फरमाया हजरत आपने क्या किया। ये किया कि पेंसिल निकालकर कागज पर कुछ लिखा और जेब में रख लिया। फरमाया कि देखो एक बात की याद आ रही थी कि भूल न जाऊं, दिल इसमें फंस गया था। अब दिल का बोझ मैंने कागज पर रख दिया और दिल को मैंने अल्लाह के लिए खाली कर लिया, दिल को मैंने अल्लाह के लिए खाली कर लिया। तो दोस्तों एक कागज छोटी सी डायरी 2 रुपये की मिलती है। अगर आज आप इस वक्त जिंदगी होती तो आप जल्दी से ये दुआ नोट कर लेते या नहीं, बोलो। तालिब इल्म उस्ताद की हैसियत होती, जो बात कहता है उसकी हैसियत उस्ताद की होती, वहां जल्दी से अपना नोट कर लो। अल्लाहुम्मा ला तुख्ज़िनी फ़इन्नका बी आलिम। ए अल्लाह आप मुझे जलील न फरमाना क्योंकि आप मेरे गुनाहों से बाखबर हैं। मखलूक से तो छुप गए मगर ऐ मेरे खालिक आपसे हम कहां छुप सकते हैं। वला तुअज़्ज़िबनी फ़इन्नका अलैया क़ादिर। और हमें अजाब न दीजिए कि आपको हम पर पूरी कुदरत है, जो चाहे सो कर दें। आप बताओ जमीन फाड़ दें और धसा दें, है अल्लाह को कुदरत या नहीं। दोस्तों जरत करने वाला, नाफरमानी पर जरत करने वाला, इसकी अक्ल पर अजाब है, कहर है, शैतान का नशा इस पर है। मौलाना रूमी फरमाते हैं रहमतुल्लाह अलैह, अशराब कहर चू मस्ती देई। ऐ खुदा जिसको आप अपने कहर और अजाब की मस्ती देते हैं, नेसहारा सूरत हस्ती देहद, तो फानी इन मिट्टी की शक्लों में उसको पता नहीं क्या नजर आता है। नेसहारा सूरत हस्ती देहद, मुर्दे यही लाशें जो लाशें हैं, मगर इन्हीं के अंदर उसको पागल हो जाता है देख। क्यों देखा, इसीलिए देखना ही इसीलिए हराम है कि ताकि तुम पागल ना हो जाओ। सूरतों को हुस्न देने वाले ने हुक्म दिया है कि मैंने इनको ऐसा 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 जमाल और सूरत दी है कि खबरदार देखना मत वरना अकल तुम्हारी खराब हो जाएगी। लेकिन अल्लाह ताला का जिस पर अजाब होता है, ये कहर इलाही की अलामत है कि फानी चीजों से दिल लगा बैठे। और एक बात हकील उम्मत की याद आ गई, बार बार कहता हूं, जिस शख्स को अपने गुनाह पर परेशानी और नदामत न हो तो समझ लो ये अल्लाह ताला के अजाब में मुबतला है। जैसा कि इबलीस को आज तक शर्मिंदगी नहीं है, बताओ भाई इबलीस को नदामत है, इस जालिम को नदामत कहां है, आज तक उसको शर्मिंदगी नहीं है। लिहाजा गुनाहों पर परेशानी का होना ये अलामत अच्छी है। बुजुर्गों ने फरमाया कि जो इंसान का जहर पेट में जाए और कह हो जाए तो समझ लो अच्छा हो जाएगा। तो गुनाह करके दिल में परेशानी हो जाए और रोने लगे तो समझ लो इसने कह कर दिया, आज तौबा तौर का पढ़ के अल्लाह से रोने लगे। तो दोस्तों ये मुनाजात मकबूल जो मिलती है, यहां भी दस्तियाब है कुतुब खाने मजहरी से, इसमें 7 मंजिलें हैं। हर रोज की दुआ पढ़ लें तो ये सारी दुआएं आ जाएंगी। 5 मिनट 10 मिनट लगेंगे, एक मंजिल रोजाना पढ़ लीजिए। मुनाजात मेरे शेख शाह अब्दुल गनी रहमतुल्लाह अलैह 7 मंजिल रोजाना पढ़ते और सब जबानी याद। हम आप एक मंजिल भी अगर पढ़ लें तो बड़ी चीज है।
आप इंशाल्लाह रोजाना एक मंजिल पढ़ें, सब दुआएं याद हो जाएंगी। भाई साल छह महीने जब पढ़ोगे तो खुद ब खुद बगैर इरादा, अगर इरादा भी करो कि हम याद नहीं करेंगे, लेकिन आप छह महीने पढ़ के देखिए सब दुआएं याद हो जाएंगी, कुरान शरीफ की दुआएं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशाद फरमुदा दुआएं, इसका मामूल बना लो। जो शेख ने जिक्र बना उस पर अमल करें और एक पारा तिलावत कर लें, आधा पारा सही जितना हो सके, वरना 10 आयत तो तिलावत कर लें, वरना कयामत के दिन वाकदा होगा कि अल्लाह फरमाएंगे तुमने मेरा कलाम पढ़कर ताक में रख दिया था। कम से कम 10 आयत तो पढ़ लो भाई, एक मिनट का काम है, 2-3 मिनट, लेकिन अल्लाह वालों का काम ये नहीं है। आधा पारा पढ़ो भाई, एक पारा पढ़ो, एक पारा तिलावत कुरान शरीफ, आज एक मंजिल मुनाजात मकबूल, और जो शेख ने बताया है वो इंशाल्लाह महरूम नहीं रहेगा। इतना दिल में नूर आ जाएगा कि गुनाह करने की उसमें हिम्मत ही नहीं रहेगी। आप बतलाइए, एक साहब ने एक मेहमान से कहा इस कमरे में सो जाइए। उस कमरे में शेर का बच्चा मुंह उधर किए हुए कोने में बंधा हुआ था जंजीर में, लेकिन इतना फासला था कि शेर इसको खा नहीं सकता था। दूर बिछाया और जंजीर लोहे की जंजीर में शेर को बांधा हुआ था। रात को उसको पेशाब लगा, पैखाना और बाहर लेटरिन। अब जो उसने देखा तो शेर का मुंह इसकी तरफ था। शेर की आंखें अंधेरी रात में लाल अंगारा मालूम होती, सुर्ख अंगारा। बस उसने जो देखा, और टार्च भी थी, टार्च को भी जला के देखा तो पूरा शेर। लेटरिन जाने की जरूरत नहीं हुई, जो एक्सपोर्ट करना था वो वही चादर पर सब कुछ निकल गया, लेकिन भागा, हकता हुआ भागा, और फिर रात भर नहीं सोया वहां, और सुबह मेजबान से लड़ाई की कि तुमने तो मेरा हार्ट फेल कर दिया होता। मैं उसने कहा, अरे यार मैंने तो मजाकन किया था। उनका ऐसा मजाक शरण हराम है, ऐसा मजाक शरण हराम है कि जिससे मुसलमान का अजियत पहुंचे, घबरा जाए, खुदा न खास्ता हार्ट ही फेल हो जाता। लेकिन मजाकिया लोग भी अजीब होते हैं, देख लो पैखाना निकाल लिया, ये कोई मजाक है? ऐसा मजाक जैसे पैखाना आदमी निकाल ले किसी का। लेकिन मुझे ये मिसाल ये बतानी है कि एक शेर के डर से यह हाल हो गया, मगर शेर के पैदा करने वाले से तो नहीं डरता। मुझे रोना है अपने ऊपर भी, आप उन सब दोस्तों पर जो अल्लाह से नहीं डरते, मगर जल्दी तौबा कर लीजिए। जालिम अभी है फुर्सत तौबा न देर कर। हजरत मुफ्ती आजम पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह का शेर है, जालिम अभी है फुर्सत तौबा न देर कर। वो भी गिरा नहीं, जो गिरा फिर संभल गया। जालिम अभी है फुर्सत तौबा न देर कर, वो भी गिरा नहीं, जो गिरा फिर संभल गया। जल्दी संभल जाओ दोस्तों, पता नहीं कब बुला ले अल्लाह। ये न सोचो कल तौबा करेंगे परसों, उससे पहले भी मौत आ सकती है। न जाने बुला ले पिया किस घड़ी, तो रह जाए तकती खड़ी की खड़ी। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हमसे मेरी अजमतों के बाद और मेरी पहचान मखलूकात में गौर करो, मेरी परवरिश और रुबूबियत में आसमानों, जमीनों, सूरज और चांद, पहाड़ों और समंदरों में गौर करो कि मैं कितना बड़ा आजीम शान हूँ। यही हमारे अल्लाह होने की दलील है। मेरी मखलूक में फिक्र करो। हकीम उम्मत फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने फिक्र करने को मखलूक का लफ्ज नाजिल किया और जिक्र करने के लिए अपना नाम नाजिल किया। जिसको रून अल्लाह नाजिल किया, ये तफक्करून फी खल्क समावात नाजिल फरमाया, तो इससे फरमाते हैं कि उम्मत मसाइल सलूक। कुरान पाक की तफसीर बयान कुरान के हाशिए में हकीम उम्मत फरमाते हैं, इस आयत से पता चलता है कि अल्लाह बराए जिक्र है, मखलूक बराए फिक्र है। अल्लाह बराए जिक्र है यस्कुरून अल्लाह, और मखलूक बराए फिक्र है। फिक्र बराए मखलूक और जिक्र बराए खालिक, फिक्र बराए मखलूक, जिक्र बराए खालिक। क्या उलूम है हमारे इन बुजुर्गों। और फिक्र से क्यों मना किया? इसकी इल्लत, इसकी इल्लत सरवे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, फाए तालीलिया है, फइन्नकुम ला तफक्करू फिल्लाह, अल्लाह के जात में मत सोचो क्यों कैसे हैं। फइन्नकुम ये फाए तालीलिया है, बस तहकीक की तुम, क्योंकि तुम लोग अल्लाह ताला को अपने अक्ल के डिबिया में और अक्ल के बर्तन में नहीं ला सकते हो,
अक्ल तुम्हारी महदूद, अल्लाह ताला की जात गैर महदूद, गैर महदूद को महदूद में कैसे ला सकते हो, जबकि महदूद अपने बड़े महदूद को अंदर नहीं ला सकता, गिलास सुराही को अपने अंदर नहीं ला सकता, सुराही अपने अंदर मिटके को नहीं ला सकती, मिटका अपने अंदर हौज को नहीं ला सकता, हौज अपने अंदर दरिया को नहीं ला सकता, दरिया अपने अंदर समंदर को नहीं ला सकता, जबकि सब महदूद है ये। जब छोटे महदूद बड़े महदूद को नहीं ला सकते अपने अंदर, तो खुदा ताला तो गैर महदूद है, हम महदूदों के अंदर कैसे आ सकते हैं। अकबर इलाहाबादी ने कहा था, जैसे अकबर इलाहाबादी ने, कि तू दिल में तो आता है समझ में नहीं आता, तू दिल में तो आता है समझ में नहीं आता, मैं जान गया बस तेरी पहचान यही है। तू दिल में तो आता है समझ में नहीं आता, मैं जान गया बस तेरी पहचान यही है। इसीलिए अल्लाह ताला दिल में, अहलुल्लाह के दिल में आ जाते हैं, दिल में नजर दे देते हैं, वो अपने कल्ब की आंखों से अल्लाह को देखता है। लेकिन सबसे बड़ी नेमत मालिकी यौमिद्दीन के बाद अर-रहमान अर-रहीम फरमाया कि मैंने तुम्हारी परवरिश रहमत से की है। शेख शाह अब्दुल गनी फरमाते थे रहमतुल्लाह अलैह कि माँ के पेट में एक लोहार अगर कैंची बनाता है, चाकू बनाता है, लोहा को आग में डालता है, फिर हथौड़ा मारता है, तब जाके चाकू बनाता है। लेकिन ऐ जालिमों, ऐ मुझको भूलने वालों, माओ के पेट में मैंने कितने हथौड़े तुम्हें लगाए, इस तरह से तुम्हें तरकीब और तरबियत की, ऐसा बनाया कि तुम्हें एहसास भी नहीं हुआ और तुम्हारी माँ को भी एहसास नहीं हुआ कि कब आंखें बन रही हैं और कब कान बन रहे हैं, कब सीने में दिल रखा जा रहा है। तो हमारे शेख फरमाते थे अरहमुर राहिमीन की ये अलामत है कि तुमको किस तरह से पैदा किया और किस तरह से बनाया। मालिकी यौमिद्दीन फरमाया कि मैं मालिक हूँ, कयामत के दिन का मैं जज नहीं हूँ, जज कानून ममलकत का पाबंद होता है। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं मैं अपने कानून सल्तनत का और अपने कवानीन का पाबंद और गुलाम नहीं हूँ, मैं मालिक रहूंगा कयामत के दिन। अगर मेरे कानून से कोई बख्शा ना जा सका तो मैं अपने शाही रहम से माफ कर दूंगा। ये है मालिक यौमिद्दीन का राज, जिसको शाह अब्दुल कादिर साहब रहमतुल्लाह अलैह शाह वलीउल्लाह के बेटे ने फरमाया कि अर्श आजम के सामने लिखा हुआ है, इन्ना रहमती सबकत अला गजबी, मेरी रहमत और मेरे गुस्से में दौड़ जो हुई तो रहमत आगे बढ़ गई। शाह साहब लिखते हैं, कौन शाह साहब? शाह अब्दुल कादिर साहब, मुसन्निफ तफसीर मुजहुल कुरान और शाह वलीउल्लाह के बेटे, फरमाते हैं अर्श आजम पर अल्लाह ने क्यों लिखाया है? फरमाया शाही रहम के तौर पर लिखाया है। इसका नाम क्या है? अस कबील मराहिम खुसरवाना, जरा उर्दू याद कर लेना, अस कबील मराहिम खुसरवाना, मराहिम जमा है रहमत की, अस कबील मराहिम खुसरवाना, ये शाही रहम के तौर पर लिखाया है कि अगर मेरा कोई बंदा कानून से ना बख्शा जा सका तो मैं अपने शाही रहम को महफूज रखता हूँ और उस शाही रहम से माफ कर दूंगा। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट से जब कोई मुजरिम नहीं कानून से पास नजात पाता और फांसी का कतई सजा हो जाती है, अब आगे कोई अदालत नहीं है, तो शाह से और बादशाह से सुल्तान ममलकत से दरख्वास्त करता है, अखबारों में आ जाता है कि मुजरिम ने सुप्रीम कोर्ट में हारने के बाद फांसी की सजा सुनकर अब शाह से, चूंकि आगे कोई अदालत नहीं है, लिहाजा ममलकत के सल्तनत के बादशाह से उसने रुजू किया है और शाही रहम की भीख मांगी है। तो अल्लाह ताला ने अपने शाही रहम की भीख को महफूज कर लिया है। आह, मालिक यौमिद्दीन का राज सुन लो, मालिक है वो, जज पाबंद होता है, मालिक पाबंद, मालिक को क्या है? अल्लाह की कजा अल्लाह के सामने महकूम है, कजा इलाही और अल्लाह का फैसला खुदा पर हुकूमत नहीं कर सकता है। अरबी का उनवान है कि खुदा आपकी कजा आपकी महकूम है, आप पर हाकिम नहीं हो सकती, इसलिए सूए कजा को हुस्न कजा से तब्दील फरमाते हैं। तो फरमाया कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहो, कि हम आप ही के बंदे हैं, हम नफ्स शैतान के बंदे नहीं हैं, आपकी गुलामी करते हैं, मगर चूंकि नफ्स शैतान हमको दबोचे हुए है, हम जंगली सुअर में के मुंह में हैं और हिरण के शिकार का इरादा करने के लिए निकले थे, लेकिन झाड़ी से जंगली सुअर ने निकल लिया, अल्लाह तक पहुंचने का इरादा करके सुलूक में दाखिल हुए थे, मगर नफ्स के जंगली सुअर ने हमें खबीस गंदे अमाल में मुब्तला करके दबोचे हुए है और अपनी बड़े लंबे लंबे दांतों से वो जंगली सुअर हमें खा रहा है, और हम दिल में सोच रहे हैं कि ऐ खुदा हम तो हिरण की शिकार के लिए चले थे, यानी आप तक पहुंचने के लिए, ये मुझको क्या हो गया? वहां रवि फरमाते हैं अंगूर खाने के लिए एक कीड़ा हरा चला, लेकिन जालिम एक पत्ता हरा हरा देखकर ये समझा शायद यही अंगूर है,
सारी जिंदगी उसको खाता रहा पत्ते को, अंगूर के दरख्त के हरे पत्ते को, और वहीं फन मर गया और कब्रस्तान बना लिया हरे पत्ते पर। अगर ये जालिम हरे पत्ते की रंगीनियों में मुब्तला न होता, ये सर्फ नजर करता, अपनी निगाह की हिफाजत करके आगे बढ़ता तो अंगूर पा जाता। अगर हम मरने वाली लाशों से अपनी निगाहों को बचाकर आगे बढ़ जाएं तो हमें अल्लाह मिल जाए, मगर ये मुर्दा लाशों में नफ्स शैतान हमें मुब्तला करके अल्लाह के कुर्ब के अंगूर से महरूम करना चाहता है। ये जो मजमून पेश कर रहा हूँ जलालुद्दीन रूमी का फारसी जबान में है, जिसको अक्सर आपके सामने उर्दू तर्जमा कर रहा है। लिहाजा आज से इरादा कर लो कि अंगूर के पत्तों पर जान नहीं देंगे, इन लाशों से, इन हसीनों से आगे बढ़ जाएंगे और हमें अल्लाह के कुर्ब का अंगूर नसीब हो जाएगा इंशाअल्लाह। मुस्तकीम ए अल्लाह हमको सीधा रास्ता दिखा। अल्लामा अलूसी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सिरात मुस्तकीम क्या है, इसका बदल सिरातल लजीना अनमता अलैहिम है, यानी ए अल्लाह जिन पर आपने इनाम नाजिल किया, जो आपके प्यारे बंदे हैं, इनका रास्ता दिखा। ये अल्लाह ताला नाजिल फरमा रहे हैं कि सीधा, लिहाजा आज से इरादा कर लो कि अंगूर के पत्तों पर जान नहीं देंगे, इन लाशों से, इन हसीनों से आगे बढ़ जाएंगे और हमें अल्लाह के कुर्ब का अंगूर नसीब हो जाएगा इंशाअल्लाह। सिरातल मुस्तकीम इसका बदल सिरातल लजीना अनमता अलैहिम है, यानी ए अल्लाह जिन पर आपने इनाम नाजिल किया, जो आपके प्यारे बंदे हैं, इनका रास्ता दिखा। ये अल्लाह ताला नाजिल फरमा रहे हैं कि सीधा रास्ते का ख्वाब मत देखना खाली किताबों से, सीधे रास्ते का ख्वाब मत देखना असबाब दुनियाविया से, सीधा रास्ता वही है जिनको मैंने इनाम से नवाजा, जो मेरे मुकर्रब बंदे हैं। अब इनाम क्या है कि लिफ्टन के बंगले नहीं, कबाब और बिरयानियां नहीं, इनाम क्या है? उलाएक लजीन अनमल्लाहु अलैहिम, मैंने जिन पर इनाम नाजिल किया, वो इनाम क्या है? मिनन नबीयीन, जिनको नबूवत अता की, व सिद्दीकीन, जिनको अपना सिद्दीक बनाया, व शुहदा, जिनको जामे शहादत नोश करने का शरफ बख्शा, व सालिहीन, जिनको नेक और साले बनाया। तो नबूवत, सिद्दीकियत, शहादत और सालिहियत, चार नेमतें जिनको हैं, उनका रास्ता मुराद है, उनसे ताल्लुक करो। वह सुना उलाए का रफीका, आखिर में अल्लाह ने फरमाया कि ये बेहतरीन रफीक हैं। जुमला खबरिया सूरत अम्र में है, यानी खबर है तो खबर, मगर अंदर इंशा पोशीदा है। क्या मतलब कि जब तुम अल्लाह, इन अल्लाह वालों को, इन इनाम याफ्ता लोगों को अपना रफीक बनाओगे, अपना साथी, तब जाके तुमको खुदा मिलेगा और सिरात मुस्तकीम मिलेगा। ये अल्लामा नसीफी ने, महमूद नसीफी ने तफसीर खाजी में लिखा है कि यहाँ हसना उलाए का रफीका क्या है, ये माने में अफाल ताज्जुब के है, यानी मा हसना उलाए का रफीका, क्या ही प्यारे ये रफीक है। सुभान अल्लाह, ये हसना माने में मा हसना के है, मा हसना वासिन बेही, मा अफला वासिल बेही, दो सीधे अफाल ताज्जुब के हैं। क्या मतलब? सुभान अल्लाह, कैसे प्यारे ये लोग हैं अल्लाह वाले। क्या मतलब? खाली खबर है। अगर आप मेहमान से कहें कि आज मेरे यहाँ गर्मा गर्म कबाब तैयार है, तो क्या मेहमान इसको खाली खबर समझेगा या आप दावत भी समझेंगे? अल्लाह ताला दावत दे रहे हैं कि मेरे मकबूल बंदों को मैं दावत देता हूँ, जल्दी से इनको अपना साथी बना लो, मगर उसमें हुस्न डालना, हुस्न, हसोना उलाए का, हसीन रिफाकत अख्तियार करना, हसीन रिफाकत, हसीन साथ होना जब होता है, जब इत्तबा भी हो, उसके मशवरे पर अमल भी किया जाए। वो हसना रफीका से महरूम है जो शेख के बताए हुए तरीकों से अलग नफ्स के कहने पर अमल करता है। तो सिरातल लजीन अनमत अलैहिम को अल्लामा अलूसी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जितने अल्लाह वाले हैं, ये सिरात मुस्तकीम के बदलुल कुल मिनल कुल हैं। इसका तीन नाम है इस बदल का, बदलुल कुल मिनल कुल, बदलुल मुताबिक, बदलुल मुआफिक। अल्लामा अलूसी ने इस बदल का नाम तीन रखा है, बदलुल मुताबिक, बदलुल मुआफिक, बदलुल कुल मिनल कुल, यानी सिरात मुस्तकीम पूरा पूरा अल्लाह वालों का रास्ता है। जिसने अल्लाह वालों का रास्ता ना इख्तियार किया, वो सिरात मुस्तकीम से महरूम होगा। अब एक इश्काल इल्मी इस पर यह है कि तरकीब बदल में बदल मकसूद होता है, मुबदल मिनहु मकसूद नहीं होता। जैसे जा जैदुन अखूह, यहाँ भाई उसका बदल है, तो जैद नहीं आया, उसका भाई आया है, आया जैद यानी उसका भाई, यहाँ अखूह उसका भाई मकसूद है। तो इस पर इश्काल ये होता है कि जब मुबदल मिनहु कलाम में गैर मकसूद होता है और बदल मकसूद होता है, तो इहदिन सिरातल मुस्तकीम मुबदल मिनहु है, तो नऊज बिल्ला, नऊज बिल्ला, अल्लाह के कलाम में क्या गैर मकसूद भी आ गया? जबकि मुबदल मिनहु मकसूद नहीं होता तो गैर मकसूद है। तो अल्लामा हकीम उम्मत थानी रहमतुल्लाह ने इसका जवाब दिया
कि अल्लाह मुग़दल मीनू में अल्लाह ने एक लफ्ज बहा दिया जो बदल में नहीं है, वो क्या है? मुस्तकीम, सिफत इस्तिकामत, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, मुग़दल मीनू में सिफत मुस्तकीम नाजिल करके और बदल में ये सिफत नाजिल न करके अल्लाह ने अपने कलाम में मुग़दल मीनू को भी मखसूस बता दिया कि देखो सिरातल लज़ीन अनअमत अलैहिम जो है ये मुस्तकीम सीधा रास्ता है, लेकिन ये सिफत मेरे मुग़दल मीनू में है, बदल में नहीं है, लिहाजा बदल भी मकसूद है मेरा, मेरा मुग़दल मीनू भी मकसूद है। लिहाजा उलमाए नुहात के कहने में मत आना, ये कानून मेरे बनाए हुए हैं, ये कानून साजी न हो कि मेरी अता है इनकी खोपड़ी की अकल में थोड़ी सी। लिहाजा कानून नफरी कोई चीज नहीं है, मैंने अपने कलाम में मुसलमिनों को मुस्तकीम का लफ्ज नाजिल करके मैंने उसको मखसूस बना दिया कि अब वो कलाम ही मकसूद है, क्योंकि उस सिरातल लज़ीन अनअमत अलैहिम से कयामत तक किसी को पता न चलता कि ये अल्लाह वालों का रास्ता मुस्तकीम भी है या नहीं, सीधा भी या नहीं, वो मुसलमिनों में अल्लाह ताला ने नाजिल फरमा दिया। ये कमाल बलागत है अल्लाह ताला की कलाम की कि अपने सारे दुनियाए उलमाए नुहात सारी कायनात के नहों के आलिम, कानून ग्रामर के आलिम हैरत ज़दा हो गए अरब के उलमा भी कि अल्लाह अकबर कलामुल्लाह की ये बलागत कि सारी दुनिया का इजमा है उलमाए नुहात का कि तरकीब बदल में मुग़दल मीनू गैर मकसूद होता है, मकसूद बदल होता है, मगर अल्लाह ताला ने अपने कमाल बलागत से मुग़दल मीनू में एक सिफत ऐसी नाजिल कर दी कि खुद मुग़दल मीनू भी मकसूद हो गया। सारे उलमाए नुहात सारी कायनात की मखलूकात खुदा के सामने क्या बेचती है, अल्लाह ताला के कलाम की बलागत के सामने दुनिया के फसाह और मुलगा क्या बेचते हैं, इनकी क्या हकीकत? एक दिन सिरातल मुस्तकीम और सिरातल लज़ीन अनअमत अलैहिम मुनअम अलैहिम का रास्ता यही बदल है, यही अल्लाह का रास्ता है। जिसने अल्लाह वालों का रास्ता ना पकड़ा वो सिरात मुस्तकीम नहीं पा सकता है। अब आगे है कि गैर मखज़ूब, मगर देखो ये हमारे अपने हैं, नबीन सिद्दीकीन शोदा सालीन, ये हमारे अपने हैं, लेकिन देखो गैरों से मत मिलना, मुनाफिकीन वाला काम मत करना। मुनाफिक काफिरों से भी मिलते थे और सहाबा से भी मिलते थे, लेकिन दिल वहां रखते थे, जिस्म वहां रखते थे, जैसे जिस्म कोई खानकाह में रखे और दिल दूरिया बाजार में रखे या अल फैशन स्टेज में रखे, इस शख्स को फायदा होगा शेख की सोबत से? जब जिस्म और दिल दोनों फिदा कर दो खानकाहों पर, अल्लाह वालों पर, देखो फिर अल्लाह ताला वो बागबा आपके दिल के में अंदर वो बागबानी करेगा कि आप सारी जिंदगी उसका शुक्रिया अदा करेंगे और ये मित्रा पढ़ेंगे, कागा से हंस की हो तो करत न लागी बार, हम तो कौवा थे भूख खाते थे, अरे मेरे शेख आपने कागा से मुझे हंस चूल्हा बना दिया, ये हम जिक्रुल्लाह के मोती चुनते हैं और पैखाने और तमाम गंदे कामों से अल्लाह ने पाक कर दिया। कागा से हंस की हो और करत न लागी बार, भीखा मोहाली पर वारियां दिन में 100-100 बार, ए भीखा शाह अपने शेख शाह मोहाली पर 100-100 बार कुर्बान हो जा कि जिसने अपनी करामत से तरबियत से तुझ जैसे कौवा को हंस कर दिया। मगर दिल भी पेश करो भाई, जब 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 बाग न पेश करोगे तो बागबानी कैसे होगी? अगर दिल के अल्फस्टन स्टेट में है तो दिल कहाँ पेश किया आपने, जिसमें नमाजी जाहिरी जाहिरी अमाल आ जाएंगे, मगर दिल तो जब बनेगा जब दिल भी अल्लाह वालों पर फिदा किया जाए, दिल भी खानकाहों में रखा जाए, जिसमें तो खानकाहों में हो और दिल जाहों में और बाहों में हो तो कैसे उसकी जीम निकालेगा शेख, जाह की और बाह की देर कैसे निकालेगा, वो तो अबे तबे है ये दिल इस वक्त। तो ये सिरातल मालूम हुआ, मेरे शेख फरमाते थे शाह अब्दुल गनी साहब रहमतुल्लाह अलैह कि अल्लाह ताला ने अपनों को भी नाजिल किया, अनअमत अलैहिम जिन पर हमने इनाम नाजिल किया ये हमारे अपने, लेकिन गैरों का भी तज़किरा कर दिया, गैर मखज़ूब जिन पर हमने गज़ब नाजिल किया, जो गुमराह लोग हैं उनसे खबरदार, उनको गैर समझना और उनके अमाल को भी गैर समझना, मुअज़्ज़ब कौमों के अमाल से एहतियात रखना। ये नहीं कि अब तुमको वो कौम लूत मिलेगी, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम कहाँ है इस वक्त में, लेकिन जो उनके अमाल करते हैं गोया कि वो कौम लूत की मुअज़्ज़ब कौम से राब्ता रखते हैं। इसीलिए मुहद्दिसीन ने लिखा है, उलमा फरमाते हैं कि जो लोग जैसा गुनाह करते हैं उस तो जिस कौम में मुअज़्ज़ब में जो खसलत थी, आज की उम्मत भी जो उस फेल को करेगी, मुअज़्ज़ब कौमों के फेल को, तो उनकी उनका हश्र उन्हीं के साथ होगा अगर तौबा न किया, इल्लम यतुब। इसलिए दोस्तों गैर मखज़ूब से मुराद
जिन पर अल्लाह ताला ने गजब नाजिल किया, और जो गुमराह लोग हैं उनसे भी बचो और उनके अमाल से भी बचो। ये मतलब है, ये नहीं कि बस वो हमसे दूर हैं और अमल उनका करते रहे। जिस फेल पर अल्लाह का गजब नाजिल है, जिस फेल से खुदा नाराज हो, बस उससे भी एहतियात करो कि वो मुअज्जब कौमों का वरासा है। हर गुनाह अजाब वाली कौमों का वरासत वो तरका है किसी न किसी कौम का। अब मैं सिर्फ सिद्दीकीन की शरह करके बस तकरीर को खत्म करता हूँ। नबीन के माने तो आप जानते हैं, मैं मुनम अलैहिम की तफसीर और शरह करना चाहता हूँ। मिनन नबीन, जिनको हमने नबूवत से नवाजा, मगर नबूवत का दरवाजा खत्म हो चुका और पैगम्बर जो है इख्तियारी चीज नहीं है पैगम्बरी, लेकिन राह पैगम्बरी पर चलना इख्तियारी है। शैतान नफ्स से कहने पर डिस्टम्बरी की रास्ता मत इख्तियार करो, राह पैगम्बर पे चलो, खाक हो जाएंगे कब्रों में हसीनों के बदन। अख्तर का शेर सुनिए, खाक हो जाएंगे कब्रों में हसीनों के बदन, इनकी डिस्टम्बर की खातिर राह पैगम्बर न छोड़। खुदा ताला हम सबको तौफीक, सूरतें बदलने वाली हैं, बस चंद दिन की चांदनी फिर अंधेरा पाक। उस चांद से ताल्लुक करो जहाँ अंधेरा नहीं आता, उस सूरत से ताल्लुक रखो जो गुरूब नहीं होता, वो अल्लाह ताला की निस्बत का नाम है। जिसको अल्लाह ताला ने निस्बत दे दी अपनी, वो खालिक आफ्ताब से वाबस्ता है, वहाँ सूरत गुरूब नहीं होता। अल्लाह वाले हर वक्त मस्त रहते हैं अपने अल्लाह के कुर्ब के आफ्ताब से, हर वक्त रोशन रहते हैं और दूसरों को भी रोशन कर देते हैं, बशर्ते कि वो अपनी जमीन पेश कर दे। काश्त के लिए जमीन भी तो दे। तो नबीन तो आपने समझ लिया, शोहदा भी समझ लिया। शोहदा समझना आसान है, शहादत 70 सहाबा एक ही दिन में शहीद हो गए वहद के दामन में, और बज़बान हाल हर जनाजे ने शेख रहा, बज़बान हाल उनके कूचे से ले चल जनाजा मेरा, जान दी मैंने जिनकी खुशी के लिए, बेखुदी चाहिए बंदगी के लिए। जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो उस अहद को हम वफा करते थे। जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो उस अहद को हम वफा करते थे। सालिहीन के माने यही है, जो इत्तबा सुन्नत और इत्तबा शरीयत करता है वो भी सालिह है। मगर मैं इस वक्त सिद्दीकीन, क्योंकि सबसे ज्यादा औलिया अल्लाह का ऊंचा तबका है, मैं सिद्दीकीन का शरह करना चाहता हूँ, ताकि हम आप आज इरादा कर लें कि हमारा ताल्लुक मालिक करीम से है, तो सबसे ऊंची विलायत और अल्लाह ताला की ऊंची दोस्ती क्यों ना हम खुदा से मांगे। अपनी सलाहियत को मत देखो, क्योंकि करीम की तारीफ ये है, जो बेतून सलाहियत अपनी नेमत को दे दे। अल्लज़ी अल करीम हुआ, पहले करीम मालिक की शरह सुन लीजिए, करीम की चार तारीफ। अल्लज़ी योती बिदून इस्तेखाक वल मिन्ना, करीम वो है जो बिला जो नालायकों पर भी मेहरबानी कर दे। जैसे रमजानी से बादशाह ईरान ने कहा, कई सौ बरस पहले रमजानी मगसामी आए शाह ईरान, कई सौ बरस पहले का किस्सा है, उसने अपने मुलाजिम रमजानी से कहा, रमजानी मगसामी आए, ऐ रमजानी मक्खियां आ रही हैं। उसने कहा, हुजूर ना कसा पेशे कसा में आये, ना लायक लायक के पास आ रहे हैं। आह क्या जालिम ने जवाब दिया। तो जो करीम वो अल्लाह है जो नालायकों पर भी मेहरबानी कर दे, मांगो तो सही, जब वो कबूल कर लेंगे तो खुद औलिया अल्लाह के अखलाक और अमाल देना उनके जिम्मे हो जाए। मांगो विलायत सिद्दीकीन, ये अल्लाह हमें औलिया सिद्दीकीन में शामिल फरमा। जब अल्लाह कबूल फरमाएंगे तो अमाल सिद्दीकीन, अखलाक सिद्दीकीन, ईमान सिद्दीकीन, यकीन सिद्दीकीन, कैफियात एहसानिया लिस सिद्दीकीन, सब कुछ अल्लाह ताला के जिम्मे है। आप मांगो अल्लाह से करीम की चार तारीफ, जो नालायकों पर मेहरबानी कर ले। अल्लज़ी होती बेदुल इस्तेखाक वल मिन्ना, और तारीफ सानी दूसरी तारीफ क्या है, अल्लज़ी अल्लज़ी यतफज़्ज़लु अलैना बेदुन मसलतिन वला वसीला, जो हम पर मेहरबानी करते बेदून सवाल और वसीले के लिए। नंबर तीन अल्लज़ी यतफज़्ज़लु अलैना वला यखाफ़ु नफ़ाथ मा इंदहु, जो हम पर मेहरबानी कर दे और अपने खजाने के खत्म होने का ख्याल न करे, फिक्र ही न हो उनको, गैर महदूद खजाने वाले अल्लाह हैं। नंबर चार अल्लज़ी यतफज़्ज़लु अलैना फौक़ मा नतमन्ना बिही, जो हम पर इतनी मेहरबानी कर दे जो हमारी तमन्नाओं से भी ज्यादा हो। मांगो एक बोतल दे दे एक मशक, एक बोतल शहद कोई मांगे और करीम दे दे एक मशक शहद, अल्लाह ताला इस तरह से देता है। लिहाजा खुदा ताला से, जो नबूवत के बाद सबसे बड़ा दर्जा औलिया अल्लाह का है, आपसे अहद लेता हूँ कि हम सब मिलकर यही मांगे अल्लाह से कि अल्लाह हम सबको जो नबूवत का दरवाजा बंद हुआ है
औलिया सिद्दीकीन का दरवाजा बंद नहीं हुआ है, कयामत तक खुला हुआ है, इसीलिए जमा नाजिल किया। अगर वाहिद होता तो लोग यही समझते कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद अब शायद कोई सिद्दीक न होगा, लेकिन वह सिद्दीकीन नाजिल फरमाया। मालूम है सिद्दीकीन वैसा तो नहीं बनेगा, लेकिन उस दर्जे के सिद्दीकीन बहुत से बनते रहेंगे कयामत तक। सिद्दीक की चार तारीफ सुन लीजिए। आप पूछेंगे भी औलिया सिद्दीकीन क्या होते हैं, क्या शान होती है, मैं शान सिद्दीकीन चार इबारत अल्लामा आलूसी की तफ़सीर रूहानी से पेश करता हूँ। सिद्दीक किसको कहते हैं, ताकि मांगने में मजा आए कि हमें कैसा बनना है, अल्लाह से मांगने में मजा आए कि अल्लाह हमको नस्बत सिद्दीकीन अता फरमा दे, औलिया सिद्दीकीन में शामिल फरमा दे। लेकिन अगर आपको सिद्दीक के माने नहीं मालूम तो दुआ में मजा आएगा? जैसे किसी नाबालिग बच्चे से कहो, 5-6 साल के बच्चे से गुल्ली डंडा या पतंग उड़ा रहा है, खेल रहा है, कबड्डी खेल रहा है, तो उससे कहो कि मैं तेरी शादी कर दूं, वो तो कहेगा शादी में क्या होता है, कपड़ा मकान रोटी देनी पड़ती है, अच्छा मैं सब आइंदा से बात भी नहीं करना। लेकिन जब बालिग हो जाए, पहचान ले, मार्फत हो जाए शादी की, फिर उससे कहो तो पैर दबाएगा, वो तो कहेगा कान में जल्दी करना, देर न करना, भैया कहेगा आपको, अगर बड़े उम्र के हैं तो चाचा कहेगा, चाचा देखो जल्दी करना, देर न करना। तो मार्फत के बाद तलब बढ़ जाती है। मैं सिद्दीकीन के दर्जे की मार्फत पेश करना चाहता हूँ, चार मार्फत है उसकी। नंबर एक, असिद्दीकीन, तीन तारीफ। औलिया सिद्दीकीन कौन लोग हैं? सिद्दीक वो वली अल्लाह है, अल्लज़ी ला युखालिफु क़ौलहु हालहु। सिद्दीक वो है जिसके कौल में और जिसके हाल बातिन में फर्क नहीं होता, जो जबान पर है वही दिल में है। सिद्दीक वो औलिया अल्लाह है जिनका कौल और जिनका हाल बातिन यकसां होता है, जितना ईमान उनकी जबान पर उतना ही उनके कल्ब में। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की मुकाम सिद्दीकियत को शाह दुर्गनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे। एक दिन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जब मैं कयामत के दिन दोज़ख और जन्नत को देखूंगा तो मेरा ईमान एक जर्रा नहीं बढ़ेगा, उतना ही ईमान मुझे दुनिया में ईमान हासिल है। वह सबके सोहबत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब तो यकीनन इज़ा रायतुम नार वल जन्ना यौमल माशर, दोज़ख देखूंगा कयामत के दिन, मजदब तो यकीन, तो मेरे यकीन में इजाफा एक दर्रा नहीं होगा, उतना ही यकीन तो मुझे दुनिया में हासिल। शाह दुल्गनी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने हकीम उम्मत थानवी को खत लिखा था, मेरे मुर्शिद शाह दुल्गनी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुर्शिद हकीम उम्मत थानवी को खत लिखा कि हजरत मेरा ईमान यकीन उस मकाम पर अल्लाह ने अता फरमाया आपकी गुलामी के सदक़े में कि जब मैं दुनिया की जमीन पर चलता हूँ तो ऐसा लगता है कि मैं आखिरत की जमीन पर चल रहा हूँ। और हजरत ने फरमाया इस अपने वक्त का सिद्दीक है, हजरत ने फरमाया मुकाम सिद्दीक। तो सिद्दीक का एक तारीफ ही अल्लज़ी ला युखालिफु क़ौलहु हालहु, सिद्दीक वो है जिसका कौल और काल उसके बातिन में फर्क न हो, जबान और दिल एक हो जाए। नंबर दो, अल्लज़ी ला यतग़य्यरु बातिनुहु मिन ज़ाहिरिही, जिसके बातिन में इतना जबरदस्त ईमान हो कि सारे आलम में जर्मन जापान लंदन की तमाम लड़कियां टेढ़ियां सामने कुछ भी हो, लेकिन उसका बातिन इतना कवी ईमान रखता हो कि जाहिरी हालात से मुतासिर न होता हो, मगलूब न होता हो, कि क्या करे भाई, मरवत आ गई खानदान की वजह से, इसलिए वीडियो और फिल्म बनवा ली, टेप रिकॉर्डर का लगा था, गाना सुन गया, क्या कहे नहीं कहता हूँ। वो मुअस्सिर होता है, गालिब होता है, बकौल हमारे शेख मौलाना शाह मोहम्मद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, जहाँ जाते हैं हम तेरा फसाना छेड़ देते हैं, जहाँ जाते हैं हम तेरा फसाना छेड़ देते हैं, कोई महफिल हो, कोई महफिल हो, तेरा रंगे महफिल देख लेते हैं। जब लंदन की सड़क हो या कहीं भी जहाँ भी जाते हैं, अल्लाह वाले रहते हैं। यही दलील है कि उनके दिल में अल्लाह है, जिसके सामने वो किसी कोई शेर का दोस्त लोमड़ी बंदर से डरेगा, सूरज का दोस्त सितारों से डरेगा, बस समझ लो अल्लाह के दोस्तों का क्या मुकाम होगा। नंबर तीन, पहली अलामत क्या है सिद्दीक की, कि जिसका काल और हाल एक हो जाता है, जबान और दिल एक। नंबर दो, जिसका ईमान इतना कवी होता है कि जाहिरी हालात से मुतासिर नहीं होता, किसी से नहीं डरता, सारा जहां खिलाफ हो परवाह न चाहिए, पेशे नजर तो मर्जी है जाना ना चाहिए, फिर इस नजर से जांच कर तू कर ये फैसला क्या क्या तो करना चाहिए क्या क्या ना चाहिए। नंबर तीन, अल्लज़ी यब्दुलुल कौनैन फी रिज़ा महबूबी, सिद्दीक वो है जो दोनों जहान अल्लाह पर फिदा कर देता है, सिद्दीक वो है जो दोनों जहान अल्लाह पर फिदा करता है। कल मैंने अभी कुछ अरब के लोगों से पेश किया तो एक अरबी ने पूछा, अलजज़ायरी ने, कि मैं दुनिया तो फिदा कर सकता हूँ, कैफ यफ़दी अल आखरा,
किस तरह फिदा कर सकता है इंसान आखिरत को। मैंने जवाब दिया कि आखिरत को फिदा करने का यह तरीका है कि नेक काम अल्लाह की रजा के लिए करो और जन्नत को दर्जे सानवी में कर लो। जन्नत की लालच में न करो, अल्लाह की रजा के लिए करो और जन्नत को दर्जे सानवी में कर लो। दर्जे अवली अल्लाह हो, बस आपको आखिरत फिदा कर दिया, जन्नत को अल्लाह पर फिदा कर दिया। और दोज़ख के खौफ से गुनाह मत छोड़ो, अल्लाह की नाराजगी से छोड़ो, खुदा ताला की नाराजगी से गुनाह छोड़ो और जहन्नम को दर्जे सानवी कर लो। इंशाअल्लाह ताला आपने दोज़ख और जन्नत और आखिरत को फिदा कर दिया। तो उस अरब ने कहा सुभान अल्लाह, बहुत खुश हुआ। तो ये और ये मैंने कहाँ से हासिल किया? पहले तो हासिल किया अल्लाह ताला से बराह रास्त, उसके बाद दलील मिल गई हदीस की। सरवर आलम फरमाते हैं सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़ाका वल जन्ना, ए खुदा आपसे तेरी खुशी और तेरी रजा मांगता हूँ और जन्नत में बाद में मांगता हूँ। जन्नत को बाद में बयान किया, पहले क्या मांगा सरवर आलम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़ाका वल जन्ना, ए खुदा मैं तेरी रजा चाहता हूँ और जन्नत को। बताओ जन्नत दर्जे सानवी किया, और औज़ु बिका मिन सख़तिका, मैं तेरी नाराजगी से पनाह चाहता हूँ, और दोज़ख से, दोज़ख को दर्जे सानवी किया। सबसे पहले अल्लाह की नाराजगी को बयान किया। इस हदीस से अख्तर ने यह समझा कि आखिरत यूँ फिदा किया जाता है। बस सिद्दीक की आखिरी तारीफ है, अल्लज़ी यब्दिलुल कौनैन, जो दोनों जहान खुदा पर फिदा कर दे। बस दुआ कीजिए अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे। कोई साहब बीमार है, जमील अख्तर नाम है इनका, मेरे कजन, आज की उर्दू में लिखता, ये कजन क्या बला है? कजन माने अच्छा, आइंदा से भाई जरा उर्दू में लिखा करो। अल्लाह ताला इनके खालाजात भाई को सेहत दे। जाहिद साहब जिनका एक्सीडेंट हुआ है, दोनों टांडे फ्रैक्चर हैं दोनों टांगों में, अल्लाह ताला इनको शिफा दे अपनी रहमत से। और मोहम्मद सफदर फारूकी सख्त अलील है, अल्लाह इनको भी सेहत अता फरमाए। और किसी पर जिन्नात का असर हो गया है, अल्लाह ताला उनको सेहत अता फरमाए। और भाई हमारे शेख के खलीफा मौलाना शाह राव साहब के खलीफा जनाब सूफी गुलाम सरवर साहब लाहौर में, उन्होंने फोन किया है कि मेरी बेटी अस्पताल में दाखिल है, अल्लाह ताला उसको सेहत अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत से सलामती आजा सलामती ईमान के साथ हयात नसीब फरमा, और सलामती आजा और सलामती ईमान के साथ दुनिया से उठा। ये दुआ हमारे लिए, बच्चों के लिए, घर वालों के लिए, सारे दोस्तों के लिए और सारे आलम के मुसलमानों के लिए कबूल फरमा। ये अल्लाह हम सबको तकवा के रास्ते को आसान बल्कि लजीज फरमा दे। ए खुदा गुनाहों को छोड़ना नए की आसान बल्कि लजीज फरमा दे, और हम सबको अल्लाह वाली हयात नसीब फरमा दे। ए खुदा गुनाहों को छोड़कर हम करोड़ करोड़ शुक्र अदा करें, एक शुक्र नहीं, जिस गुनाह से आप हमको नजात दे दें, तो ए खुदा हम इस उन्वान से शुक्र अदा करेंगे कि अगर सारी दुनिया के जर्रे जर्रे जबान बन जाएं और सारी कायनात के हर जर्रे की जबान से अल्लाह हम आपका शुक्र अदा करें, तो एक गुनाह से नजात का शुक्रिया हम अदा नहीं कर सकते। इसलिए सारे गुनाहों को छोड़ देने की तौफीक अदा फरमा दी, और हमें अपने दोस्तों की हयात नसीब फरमा दी, अख्तर को भी, उसकी औलाद को भी, और मेरे सब दोस्तों को भी, और मेरे हाजरीन दोस्तों को जो हैं, और उनके गायबीन घर वालों को भी, और मेरे घर वालों को, और हाजरात जो हमारी खवातीन बिचारी आई हैं, इनकी कहते हैं इनके लिए भी, और इनके घर वालों के लिए, इनके शोहरों के लिए भी, इनके बच्चों के लिए दुआ करता हूँ। अल्लाह हम सबको दोनों जहान की नेमतों से, ऐ मालिक दो जहान, हम आपसे दोनों जहान की भीख मांगते हैं। दोनों जहां का दुखड़ा अख्तर तो रो चुका है, अब इसमें फजल करना ज्यारत है काम तेरा। ख्वाजा साहब का शेर है, दोनों जहां का दुखड़ा मजजूब रो चुका है, अब इसमें फजल करना यारब है काम तेरा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।